नमस्कार दर्शक बंधु, प्रजन्मर ई स्वतंत्र संख्या को आपण मानक स्वागत करुचे। खबर की सार्वजनीन हला मात्र के सबुआड़े खेलीगला शोकर छाय। फेसबुक, व्हाट्सएप, टीवी चैनल सबुथिरे केवल से गोटे कथा शुणा जाउथुला, प्रोफेसर नित्यानंद शतपथी आउ आम गहन रे नाहंती। हठात विश्वास करी हेलानी, किंतु विश्वास करिबा को आमे बाध्य। जहाँ चिरंतन सत्य ताको मानि नबा छड़ा अन्य किछु उपाय नथाय। प्रोफेसर नित्यानंद शतपथी कौनसी गोटे निर्दिष्ट परिचय बंधन थिले, से थिले बहुविध परिचय अधिकारी, जने बलिष्ठ शिक्षाविद, ओडिशार आगधाड़ी जने आलोचक एवं समालोचक, जने गाल्पिक, जने जीवनीकार, जने कवि एवं विशेषकर जने बलिष्ठ संपादक। एमिति बहुविध अधिकारी प्रोफेसर नित्यानंद शतपथी अवर्तमान ओडिया साहित्य शिक्षा जगत एबे भांगी पड़ी एवं बहु शिक्षाविद साहित्य से मानकर प्रतिक्रिया प्रकाश कर। प्रतिक्रिया को नहीं आमरे स्वतंत्र संख्या सीधा सड़क भाव आम जीवा से प्रतिक्रिया गुड़ी को देखा आसतु। ଆଜି ଗୋଟେ ବଡ଼ ଖରାପ ଦିନ, ଗୋଟେ ଅଶୁଭ ଖବର ଆସି ପହଞ୍ଚିଛି। ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟରେ ଯେଉଁମାନେ ରୁଚି ରଖନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ଦିନଟି ଗୋଟିଏ ଅପୂରଣୀୟ କ୍ଷତି ଦିନ। ଆଜି ଜୁନ 3 2020 ବୁଧବାର ଦିନ ସକାଳ ପ୍ରଫେସର ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ଶତପଥୀ ଚାଲିଗଲେ। प्रोफेसर नित्यानंद शतपथी इश्तहार माध्यम एवं ओडिया विभाग उत्कल यूनिवर्सिटी अनुकूल जो दिन प्रोफेसर थे दिन बहु बहु छात्र एवं साहित्य प्रेमी मान पाखे परिचित थे। से ओडिया काव्य संभार आधुनिक ओडिया काव्य संभार आत्मिक मानचित्र आंकु से ओडिया जातिर ओडिया लोक मानकर ओडिया समाज चित्र मध्य अति निपुणता सहित आंकी। प्रोफेसर शतपथी केवल जने शिक्षाविद नुहति समालोचक नुहतीत बोली गोटे उपन्यास अनिकेत उपन्यास अनिकेत अर्थ हूँ जार घर ना। प्रोफेसर शतपथी आर्थिक स्वच्छता थी घर थिला, तथापि से निजर ऐकांतिक तपस्वी भली जो तपस्या से समालोचन लिखे ता भीतर से सब घर को उचित अटेंशन दे पार ना, तेणु से निजक अनिकेत बोली भावते। प्रोफेसर शतपथी ओडिया काव्य कवितार जो दुर्बोध्य अंत अच्छे ताको प्राजल कर दर्शक मान पाठक मान पाखे पहुंचा चेस्टा से कहते सप्तम दशक मध्य भाग इश्तहार बोली गोटे पत्रिका से संपादन करते जोटा कि से समय जेकोसी साहित्य प्रेमी एक भल पत्रिका भाव
ଯେତେବେଳେ ସେ ବାଣୀବିହାରରେ ପ୍ରଫେସର ଥିଲେ ବହୁତ ଦିନ ଧରିଥିଲେ ସେତେବେଳେ ସେ ବହୁ ଉଜ୍ଜୀବନ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ ବହୁ ସମ୍ପାନର ଆୟୋଜନ କରୁଥିଲେ ଏବଂ କ୍ଲାସରେ ଯେଉଁ ବିଷୟ ପଢ଼ା ହେଉନାହିଁ ସେ ବିଷୟ ଉପରେ ଅଧିକ ଗୁରୁତ୍ୱ ପ୍ରଦାନ କରି ବିଭିନ୍ନ ବକ୍ତାମାନଙ୍କୁ ଡାକୁଥିଲେ ପ୍ରଫେସର ଶତପଥୀ ସୃଜନାତ୍ମକ ଏବଂ ସମାଲୋଚନାତ୍ମକ ଉଭୟ ଦିଗରୁ ସେ ସପ୍ତମ ଦଶକରେ ଯେଉଁ ଉତ୍ତାର ବାହାର କରିଥିଲେ ସେଇଟା ଓଡ଼ିଆ ବୌଦ୍ଧିକ ମାନସିକତାର ଗୋଟିଏ ଦର୍ପଣ ବୋଲି କୁହାଯାଇପାରେ ପ୍ରଫେସର ଆଧୁନିକତାକୁ ସେ ଓଡ଼ିଆ ସମାଜକୁ ବୁଝେଇଛନ୍ତି ଯେଉଁ ଓଡ଼ିଆ କବିତା ଦିନେ ଦୁର୍ବୋଧ୍ୟ ବୋଲି କେହି ପଢ଼ୁନଥିଲେ ତାଙ୍କ ବହି ପଢ଼ିବା ଫଳରେ ଦୁଇଟି ବହି ସବୁଜରୁ ସାମ୍ପ୍ରତିକ ଏବଂ ସତୁରୀରୁ ସହସ୍ରାବ୍ଦୀ ଏ ଦୁଇଟି ବହି ପଢ଼ିଲେ ଯେକୌଣସି ଲୋକ ଓଡ଼ିଆ ଆଧୁନିକ କବିତା ବିଷୟରେ ଏକ ପ୍ରାଞ୍ଜଳ ସୂଚନା ପାଇପାରେ ତାଙ୍କର ଅନୁପସ୍ଥିତିରେ ତାଙ୍କର ଅକାଳ ବିୟୋଗରେ ଆମ ଓଡ଼ିଆ ପାଠକ ସମାଜରେ ସାହିତ୍ୟ ସମାଜରେ ଯେଉଁ ଅପୂରଣୀୟ ଶୂନ୍ୟସ୍ଥାନ ସୃଷ୍ଟି ହେଲା ସେଇଥିପାଇଁ ଆମର ଭବିଷ୍ୟତ ସାହିତ୍ୟ ଛାତ୍ରମାନେ ବହୁତ କ୍ଷତି ସହିବେ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁରେ ମୋତେ ଲାଗିଲା କିନ୍ତୁ ମୋର ପରିବାରର କେହି ଜଣେ ଚାଲିଗଲେ ପ୍ରକୃତରେ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ମୋ ପରିବାରର ଜଣେ ସଦସ୍ୟ ବୋଲି ଭାବିଥିଲି ପ୍ରଫେସର ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ଶତପଥୀ ଓଡ଼ିଆ ସମାଲୋଚନା ସାହିତ୍ୟର ଜଣେ ଉତ୍ତୁଙ୍ଗ ପୁରୁଷ ବିଶେଷ ଭାବରେ ଓଡ଼ିଆ କବିତା ସମାଲୋଚନା କ୍ଷେତ୍ରରେ ସେ ଯେଉଁ ନୂତନ ଶଙ୍କୁ ନିର୍ମାଣ କରିଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ବହୁ ସମାଲୋଚକ ସେହି ଧାରାକୁ ହିଁ ଅନୁସରଣ କରିଛନ୍ତି ବାସ୍ତବରେ କହିବାକୁ ଗଲେ ଆଧୁନିକ ଓଡ଼ିଆ ସମାଲୋଚନା ବିଶେଷ ଭାବରେ କବିତା ସମାଲୋଚନା କ୍ଷେତ୍ରରେ ସେ ନିଜର ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଧାରା ନିର୍ମାଣ କରିଥିଲେ ଖାଲି ଓଡ଼ିଆ କବିତା ରଚନା ସମାଲୋଚନା କ୍ଷେତ୍ରରେ ନୁହେଁ ଓଡ଼ିଆ ଗଳ୍ପ ଓ ଗାଳ୍ପିକ ପୁସ୍ତକ ଭିତରୁ ଓଡ଼ିଆ କଥା ସାହିତ୍ୟ ପ୍ରତି ଥିବା ତାଙ୍କର ଦୃଷ୍ଟିଭଙ୍ଗୀର ମଧ୍ୟ ପରିଚୟ ମିଳେ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ସେ ଗୋପବନ୍ଧୁଙ୍କ ଜୀବନକୁ ନେଇ ଯେଉଁ ସାଥୀ ହେ ସାରଥି ପୁସ୍ତକଟି ରଚନା କରିଥିଲେ ତାହା ଆଦୌ ଜୀବନୀ ପୁସ୍ତକ ଭଳି ମନେ ହୁଏ ନାହିଁ ତାହା ଏକ ଉପନ୍ୟାସ ଭଳି ସୁଖ ପାଇଥାଏ ଏବଂ ସବୁଠାରୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି ଦୀର୍ଘ 42 ବର୍ଷ ଧରି ଇସ୍ତାହାର ପତ୍ରିକା ସମ୍ପାଦନା କରି ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟରେ ସେ ବହୁ ଲେଖକ ସୃଷ୍ଟି କରିଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ଇସ୍ତାହାରରୁ ଦେଖା ଆରମ୍ଭ କରିଥିବା ବହୁ କବି ଗାଳ୍ପିକ ଏବଂ କଥାସ୍ରଷ୍ଟା ଓ ବିଶେଷ ଭାବରେ ସମାଲୋଚକ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ଲାଭ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଜଣେ ସଫଳ ସଂଗଠକ ଭାବରେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର କୃତିତ୍ୱ ଅନବଦ୍ୟ ଯେଉଁ ସାରଳା ପୁରସ୍କାର ବର୍ତ୍ତମାନ ଦିଆଯାଉଛି ସେହି ସାରଳା ପୁରସ୍କାର ନିର୍ମାଣ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୂମିକା ନେଇଥିଲେ ଏବଂ ତାର ପ୍ରଥମ ଥିଲେ ସମ୍ପାଦକ ପୁଣି ସାମ୍ପ୍ରତିକ ଶିରୋନାମରେ ଗୋଟିଏ ଅନୁଷ୍ଠାନ ମାଧ୍ୟମରେ ସେ ସେତେବେଳେ ଚମତ୍କାର ପୁସ୍ତକ ସମୀକ୍ଷା କରିଥିଲେ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ବାହାରକୁ ଯାଇ ଭାରତର ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ଲେଖକମାନଙ୍କ ସହିତ ପରିଚୟ ଲାଭ କରି ଓଡ଼ିଶା ସାହିତ୍ୟକୁ ପ୍ରସାର ଏବଂ ପ୍ରସାର କରିବା ପାଇଁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୂମିକା ଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ଏବଂ ପୂଜ୍ୟପୂଜା ସଂସଦ ପକ୍ଷରୁ ସେ ମଧୁସ୍ମରଣିକା ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଗୋପବନ୍ଧୁ ସ୍ମରଣିକା ଅତିବଡ଼ି ପରିକ୍ରମା ମାନସିଂ ପରିକ୍ରମା ବୈକନାଥ ପରିକ୍ରମା ଗୋଦାବର୍ଷ ପରିକ୍ରମା ଗଜପତି ପରିକ୍ରମା ଆଜି ବହୁ ପୁସ୍ତକ ପ୍ରକାଶ କରି
पूज्य पूजा परंपरार जो आदर्श स्थापन करिसेंती ता निश्चित भाव अविस्मरणीय रहिबो। जने सूक्ष्मदर्शी समालोचक, जने संवेदनशील मनीष, जने मनीष को भल पाउथिबा सच्चोट मनीष, मानवादी काल्पिक एवं मननशील जीवन रचयिता, प्रबल साहित्यिक संगठक नीतांग शतपथी आज आम पाखे नहांती, किंतु से जो आदर्श एवं से जो कृति आम पाखे स्थापन करदी आम परवर्त समय आम अनुधावन नतर तेज़ निश्चित भाव डायर भाव आम को अनेक क्षेत्र में तल दबाक पड़ो। एवं से बहुत पुस्तक तो रचना करविता जुगे जुगे आधुनिक साहित्य चिंता और चेतना प्रमुख कवि कतिपय आधुनिक ओडिया साहित्य गल्प और गाल्पिक शारदा के संप्रति सत्यवादी जुग स्रष्टा और सृष्टि कविता सेतु ओडिया मेघ मेगा उपन्यास दीक्षा और समीक्षा एवं सबुजर सांप्रतिक सत्यवादी सहशाब्दी बहु पुस्तक से रचना कर समालोचना साहित्य को गोटे नुआ दिग से प्रदान कर एवं आज अवर्तमान में आम ओडिया समालोचना साहित्यर गोटे विराट क्षति आम देखा पाऊ। निकट भविष्य से क्षति केवेहले परिपूर्ण हो पारना नीतान शतपथी अवर्तमान तिरोधान सहित ओडिया समालोचना साहित्यर गोटे विराट दिग गोटे जुगर अवसान घटला। आम आशा करवा आत्मा परलोक शांति पाऊ एवं तांकु नहीं आमे गर्व करिपारिबा जे ओडिया समालोचना साहित्य को से गोटे मननशील आलोचनार धारा गोटे स्थितप्रज्ञ चेतना एवं गोटे तत्वदर्शी समालोचना को से गोटे नुआ रूप आम पाखे छाड़ जाइछन्ति। प्रोफेसर डॉक्टर नित्यानंद शतपथी जगत सिंहपुर जिलार गरई शासन ग्राम से 1937 मसीह जन्मग्रहण करते। से जन उच्चकोटीर साहित्यिक साहित्य समालोचक, प्रवीण शिक्षाविद और प्राज्ञ पत्रिका संपादक थिले। साधनार प्रारंभ में से जने प्रभावशाली कवि भाव परिचित होते हैं। परवर्ती काल में जड़े सूक्ष्मदर्शी समालोचक भाव निजक प्रतिष्ठित कराईपारा लिखित समालोचना पुस्तक मध्य कविता जुगे जुगे आधुनिक ओडिया साहित्य सबुजरु सांप्रतिक प्रमुख कवि कतिपय गल्प और गाल्पिक सारलारु सांप्रतिक काव्य प्रकरण इत्यादि प्रमुख थेसिस सबुजरु सांप्रतिक तांकु जने सफल गवेषकर मर्यादा प्रदान करिथिला। समालोचना पत्रिका इस्ताहार तांको वरिष्ठ संपादनार परिचय दिए। प्रोफेसर शतपथी तांको उच्चकोटीर समालोचना साहित्य पाई ओडिशार बहु साहित्य अनुष्ठानरु पुरस्कार और सम्मान प्राप्त। से मर्यादावंत विश्व पुरस्कार और ओडिया साहित्य एकाडेमी पुरस्कार लाभ करिथिले। तांको वियोगरे ओडिया साहित्यर अपूरणीय क्षति घटिला। मोर तांको सहित दीर्घ दिनर साहित्य संपर्क रहिथिला। तांको अमर आत्मा प्रति मु अश्रुल श्रद्धांजलि अर्पण करुछि। प्रोफेसर नित्यानंद शतपथी अवर्तमान में मोर गभीर श्रद्धांजलि अर्पण करुछि एवं प्राक्तनी शांति निकेतन परिवार तरफ मु श्रद्धासुमन और गभीर श्रद्धांजलि अर्पण करुछि। तांकर आत्मा शांति रहु। से आम गणरे आज नाहंती सत, आम को छाड़ी चली जाइछंती, किंतु तांकर स्नेह श्रद्धा समग्र ओडिया छात्र समाज सबड़े मन रखिब। तांकर सर्वश्रेष्ठ अवदान होउछि ओडिया साहित्य को इस्ताहार। जड़े प्रवीण
ଗବେଷକ ଓ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାର ପ୍ରଫେସର ଭାବରେ ସେ ସାହିତ୍ୟକୁ ବହୁ ଭଲ ଭାବରେ ପରଖିଥିଲେ। ତେଣୁ ସେ ଇସ୍ତାହାରର ପ୍ରକାଶନ କରିଥିଲେ। ସେ ଜାଣିଥିଲେ ସାହିତ୍ୟ ସମାଲୋଚନା କ'ଣ, ଗୁଣାତ୍ମକ ସାହିତ୍ୟ କ'ଣ। ସେହି ଗୁଣାତ୍ମକ ସାହିତ୍ୟର ଚିନ୍ତନର ପରିପ୍ରକାଶ ହେଉଛି ଇସ୍ତାହାର। ଇସ୍ତାହାର ସବୁଦିନ ପାଇଁ ଆମକୁ ଆଲୋକ ଦେଖାଇଛି, ରାସ୍ତା ଦେଖିଛି, ନୂତନ ନୂତନ ଚିନ୍ତନରେ ଗବେଷଣା କରିବା ନିମିତ୍ତ ମାର୍ଗଦର୍ଶକ ହୋଇଛି। ଇସ୍ତାହାର ତାର କବିତା ନିମିତ୍ତ, ତାର ଗଳ୍ପ ନିମିତ୍ତ, ତାର ପ୍ରବନ୍ଧ ନିମିତ୍ତ ସବୁଦିନେ ସାହିତ୍ୟ ମହଲରେ, ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ମହଲରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଶ୍ରଦ୍ଧା ପାଇପାରିଛି। ନୂତନ ତଥ୍ୟ, ନୂତନ ଜ୍ଞାନ, ନୂତନ ଚର୍ଚ୍ଚା ହେଉଛି ଇସ୍ତାହାରର ମୂଳମନ୍ତ୍ର। ସେହି ଇସ୍ତାହାର ତାଙ୍କ ଅବର୍ତ୍ତମାନରେ ମଧ୍ୟ ଏକ ସୁଦୀର୍ଘ ପରମ୍ପରା ତିଆରି କରୁ, ଆଗକୁ ଯାଉ ଏବଂ ଏହି ନୂତନ ସାହିତ୍ୟ ଚର୍ଚ୍ଚାର ପରମ୍ପରାକୁ ସବୁଦିନେ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟରେ ଉଜ୍ଜୀବିତ ରଖୁ, ଏହା ହିଁ ମୋର କାମନା। ମୁଁ ଆଉ ଥରେ ମୋ ହୃଦୟରୁ ପ୍ରଫେସର ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ଶତପଥୀଙ୍କୁ ଗଭୀର ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଅର୍ପଣ କରୁଛି। ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟ ଜଗତର ଜଣେ ଅପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱୀ ଅଗ୍ରଗଣ୍ୟ ସ୍ରଷ୍ଟା, ଜଣେ ବିଚକ୍ଷଣ ସମାଲୋଚକ ଡକ୍ଟର ପ୍ରଫେସର ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ଶତପଥୀଙ୍କର ଆଜି ବିୟୋଗ ଘଟିଛି। ତାଙ୍କର ଦେହାବସାନ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟ ଜଗତ ପାଇଁ ଏକ ଅପୂରଣୀୟ କ୍ଷତି। ମୋ ଭଳି ତାଙ୍କର ଅସଂଖ୍ୟ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ତାଙ୍କର ଏଭଳି ବିୟୋଗରେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ମର୍ମାହତ। ସାର୍ଙ୍କର ଶିକ୍ଷାଦାନ ପଦ୍ଧତି ଥିଲା ଗୋଟିଏ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଧରଣର। ତାଙ୍କର ଗୁରୁଗମ୍ଭୀର ସ୍ୱର ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମଧ୍ୟ ମୋ କାନରେ ଗୁଞ୍ଜରିତ ହେଉଛି। ସେ ବାଣୀ ବିହାର ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ସାହିତ୍ୟ ବିଭାଗରେ ଆଧୁନିକ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟ ବିଭାଗର ପ୍ରଫେସର ଥିଲେ ଏବଂ ସାରା ଜୀବନ ସେ ଆଧୁନିକ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ପାଇଁ ବ୍ୟତୀତ କରିଥିଲେ। ଇସ୍ତାହାରର ସମ୍ପାଦକ ଭାବରେ ସେ ସାରା ଓଡ଼ିଶାରେ ସୁପରିଚିତ ଥିଲେ। ଇସ୍ତାହାର ଥିଲା ଏକ ସମ୍ଭ୍ରାନ୍ତ ସମାଲୋଚନାତ୍ମକ ପତ୍ରିକା। ପ୍ରୟୋଗାତ୍ମକ ଆଲୋଚନା ନାମରେ ସେ ଗୋଟିଏ ନୂତନ ବିଭାଗ ଏଥିରେ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କ ଲିଖିତ ଅସଂଖ୍ୟ ସମାଲୋଚନା ପୁସ୍ତକ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଗବେଷକ ଇତ୍ୟାଦିଙ୍କୁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବି ଦିଗ୍ଦର୍ଶନ ଦେଖାଇ ଆସିଛି। ତାଙ୍କ ଲିଖିତ ସବୁଜରୁ ସାମ୍ପ୍ରତିକ, ପ୍ରମୁଖ କବି କତିପୟ ଇତ୍ୟାଦି ଅନେକ ସମାଲୋଚନାତ୍ମକ ପୁସ୍ତକର ବିକଳ୍ପ ନାହିଁ। ସେ ଗୋପବନ୍ଧୁଙ୍କ ଜୀବନୀକୁ ନେଇ ହେ ସାଥୀ ହେ ସାରଥୀ ନାମକ ଯେଉଁ ପୁସ୍ତକଟି ଲେଖିଥିଲେ ତାହା ଏକ ସୁନ୍ଦର ଜୀବନୀ ପୁସ୍ତକ। ଏହିଭଳି ଅସଂଖ୍ୟ ପୁସ୍ତକ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ବାଣୀ ଭଣ୍ଡାରକୁ ସେ ଦାନ କରି ଯାଇଛନ୍ତି ଏବଂ ସେ ତାଙ୍କର ଆତ୍ମଜୀବନୀ ଅତ୍ୟନ୍ତ ସ୍ପଷ୍ଟ ନିର୍ଭୀକ ଭାବେ ଲେଖିଥିଲେ। ଜୀବନର ସବୁ ଦୋଷ ସେଥିରେ ସେ ଅତି ନିରପେକ୍ଷ ଭାବରେ ଏବଂ ନିର୍ଭୀକ ଭାବରେ ସ୍ୱୀକାର କରିଛନ୍ତି। ତାଙ୍କର ବିୟୋଗରେ ମୁଁ ଗଭୀର ଶୋକ ପ୍ରକାଶ କରୁଛି। ତାଙ୍କର ଆତ୍ମାର ସଦ୍ଗତି ହେଉ, ମୁଁ ମୋର ପୂଜ୍ୟ ଗୁରୁଦେବଙ୍କୁ ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି ଏବଂ ତାଙ୍କ ଭଳି ଆଲୋଚକ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ ବୋଲି କାମନା କରୁଛି। ଡକ୍ଟର ନିତ୍ୟାନନ୍ଦ ଶତପଥୀଙ୍କର ଆଜିର ତିରୋଧାନ ମୋ ପାଇଁ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଦାରୁଣ ଦୁଃଖ ଏବଂ ବ୍ୟଥା ସୃଷ୍ଟି କରିଛି। ତାଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ମୁଁ କ'ଣ କହିବି, ମୁଁ ଯେପରି ଭାଷା ଭୁଲି ଯାଇଛି, ସେ ଯେ ମୋର ଗୁରୁ ଥିଲେ ତାହା ନୁହେଁ, ସେ ମୋର ପିତା ସଦୃଶ ଏବଂ ସାହିତ୍ୟ ପ୍ରତି ଜଣେ ଦିଗ୍ଦର୍ଶକ ଅଭିଭାବକ ଭାବେ ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ସ୍ମରଣ କରିବି। ମୋର ପୋଷ୍ଟ ଗ୍ରାଜୁଏସନ୍ ସମୟରେ ଆଧୁନିକ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପତ୍ରର ସେ ହିଁ ଥିଲେ
मुख्य गुरु जिकि मते आधुनिक ओडिया कवितार धारा सहित परिचित करथिले तांकर सबुजरु सांप्रतिक मोपाई एवं ओडिशार विभिन्न गवेषक छात्र मानक पाई जेमती आधुनिक ओडिया कवितार गुटिए वेद होई रहिछि तार भूमि तार भूमिका एवं दर्शन एवं आलोचना समालोचनार एक निरपेक्ष दिग आमे सेई बहिटिरु पाई परिबा सारंक स्वप्नर इस्ताहार पत्रिका सहित मूळरु आमे संपृक्त थिलु एवं सार सेई इस्ताहार पत्रिका माध्यमरे प्रथम करिकरी ओडिया साहित्यरे पत्रिका जगतरे आधुनिक ओडिया कवितार भित्तिभूमि एवं नूतन कविमानंकु उपरे आलोचना एवं सेमानंकर कविता प्रकाशन ओडिया कवितार र समीक्षा उपरे गुटे नूतन दिगंत सृष्टि करिथिले एवं तांकर अन्यान्य ग्रंथगुडिक मध्य सेहिभली भावरे ओडिया साहित्य पई गुटिए गुटिए अमूल्य मणि एवं सारंकर तिरोधान रे जो शून्यस्थान पूरण हला ता केबे भी परिपूर्ण होई परिबो नाही जणे छात्र वत्सल शिक्षक भावरे जेते नुहे सेते शणे जणे दिग्दर्शक भावरे तांकर योगदान सदाबेले अविस्मरणीय रहिबो एई किछि दिन हला तांको सहित मोर सकाळे शैलेश विहार रे तांकर प्रात्य भ्रमण समय रे देखा साक्षात होउथिला एवं सदाबेले मु मने करथिली सिए जेपरि गुरुजन भळी मु पाखे पाखे अछंती तांकर स्नेह भळा कथा तांकर उपदेश मोर एई परिणत वयस कु मध्य अति कृतार्थ करूथिला तांकु मु हरै मु जेमिति निश्व होई जाइछि एवं वाक्सुन होई जाइछि एवं तांकर आत्मा रो सद्गति हो यही मु प्रार्थना करूछि। आनंद शतपथी वियोग हृदय जो कारुण्य संचार करिछि ताकु भाषारे बा वर्णना करिबि किपरि सबुजरु सांप्रतिक मते आंदोलित करिथिला स्नातकोत्तर श्रेणी रे पढ़िबा समयरु तांकर को पुस्तक बा प्राण को छुई नाही तांकर प्रत्येकटि अध्ययन एवं मनन एते गभीर एते प्रकृतरे हार्दिक जे ताहा भावाविष्ट करि तोलुथिला आमकु एई काली परि लागुछि उत्कल विश्वविद्यालय स्नातकोत्तर ओडिया विभागर मुख्य भावरे मु जेतेबेले अवस्थापित थिलि एवं विश्वविद्यालयर 75तम जन्मवार्षिकी उद्यापन उत्सव पालन होता तापरे उड़िया विभाग 50 वर्ष पूरण हो जाऊला से समय रे प्रोफेसर शतपथी उड़िया विभाग निमित्त निर्मित होता नूतन गृह पाद देते स्मृतिचारण कर अतीतर तांकर पादस्पर्शरे से गृह जिमिति नूतन भावरे प्राणशक्ति फेरी पाइला एही भली मोर मने हला तांको कथा कौन बा कहिबी किपरि कहिबी इस्ताहार पत्रिका को जो लेखा देछि आनंदरे से ग्रहण करिछंती प्रकाश करिछंती आजि से नहंती एहा आमर दुर्भाग्य आमर अपूरणीय क्षति आमर अपूरणीय क्षति आउ आज सेथि पाई
केवल आत्मार सत्कति कामना करूना ओडिया भाषा और साहित्यर छात्र छात्री अध्यापक अध्यापिका मानक निमित्त तांकर आशीर्वाद भिक्षा करुछि एवं फकीर मोहन विश्वविद्यालय स्नातकोत्तर भाषा और साहित्य विभाग मुख्य भावरे एही विभाग तरफ तांकर अमलीन स्मृति प्रति गभीर भक्ति श्रद्धांजलि अर्पण करुछि। तेयाशी मसीहार उत्कल विश्वविद्यालय ओडिया एम ए पढ़ुला बेले मु डर नित्यानंद शतपथी प्रत्यक्ष संस्पर्शे आसी ग्रहणशीलता प्रज्ञा उत्तुंग व्यक्तित्व ओडिशार विभिन्न आनुष्ठानिक संपृक्ति सामग्रिक भाव ओडिया भाषा साहित्य संस्कृति जड़े सुजोग्य उत्तराधिकारी भाव गौरव मंडित करतानबे जाए अध्यापनार विपुल अभिज्ञतार से प्रेरित करते बहु अध्यापक कवि गाल्पिक तथा धीशक्ति संपन्न प्रवीण समालोचक द्वारा संपादित इस्ताहार पत्रिका को एक रुचिशील संभ्रांत ओडिया पत्रिका भाव प्रतिष्ठित करायवार चिंता और चेतना आधुनिक साहित्यर मूल्यायन क्षेत्र में एक नूतन दिशा निर्धारण करार पूज्य पूजा संसद सारला साहित्य संसद गोपबंधु चेयर प्रोफेसर ओडिशा साहित्य एकाडेमी सहित संपृक्ति थिला उल्लेखनीय विशेषकर पुण्यात्मा गोपबंधु जीवनी हे साथी हे सारथी आधुनिक ओडिया कवितार दिग वारेणी सबुजरु सांप्रतिक ओडिया गल्प साहित्यर अनन्य समालोचना ग्रंथ गल्प ओ गाल्पिक काव्य विचार सत्यवादी जुग स्रष्टा ओ सृष्टि सतुरी रु सहस्राब्दी भले अनेक उच्चांग ग्रंथर प्रणेता थिले डॉक्टर शतपथी जने विलक्षण समालोचक सृजन स्रष्टा तथ्यनिष्ठ गवेषक ओ क्रांतदर्शी दिग्दर्शक भावे ओडिया भाषा साहित्य को से बहुभावरे सौकर्य मंडित करिछंती। से प्रवीण शिक्षाविद छात्रवत्सल प्रणम्य गुरु आज आम गहन रे नाहंती। 1937 अक्टोबर 25 रु 2020 मे 3 तारीख जाए सुदीर्घ यात्रा पथर आज परिसमाप्ति घटी अमर आत्मार सद्गति पाई मु ईश्वर निकट रे प्रार्थना करुछि। आज मो पाई केवल नुहे समग्र ओडिया साहित्य भाषा ओ संस्कृति पाई एक दुखदायक दिन प्रोफेसर नित्यानंद शतपथी निधन ओडिया भाषा साहित्य संस्कृति को जो अपूरणीय क्षति आनी देछि तहार तुलना नहीं। प्रोफेसर शतपथी सहित मोर जो व्यक्तिगत संपर्क ताहा गुरु शिष्यर संपर्क बाणीबिहार रे ओडिया आमे पढ़ुला बेले 2 वर्ष मुंकर सीधासलख छात्र थी एवं मोर सौभाग्य जे प्रोफेसर शतपथी मोर इंटरव्यू बोर्ड रे जिते मुझे चाकरी करने झारखंड आसी पटना जो बिहार यूनिवर्सिटी सर्विस कमिशन ले से इंटरव्यू बोर्ड रे से जड़े एक्सपर्ट भाव में बसी निष्पक्ष निरपेक्ष व्यक्तित्व सर्वजन विदित एवं प्रोफेसर शतपथी साहित्यिक प्रतिभा समालोचक विद्वत्ता और तांकर प्रज्ञा को मु प्रणाम करुची। तांकर चलीजवा ओडिया साहित्य पाई एक घोर संकटर काल तैयारी करिवो मु सतरे खूब मर्माहत एवं ईश्वर पाखरे प्रार्थना करुची तांकर अमर आत्मार सद्गति हो।
सकाळे खबर पाइली जे प्रोफेसर नित्यानंद शतपथी चलीगले। खबरटी शुणु शुणु मोर प्रतीत होला सत जेमिति ओडिया समालोचना साहित्यर उत्तुंग हिमालयटी भांगी पड़ा। ओडिया समालोचना साहित्यर आस्पर्थार स्वर, ओडिया समालोचना साहित्यर दृढ़तारे प्रकाश करुवा भाई एक स्वर सते कि नीरवतारे कौटी हजिगला। ओडिया समालोचना कहिले ओडिया समालोचन कवितार नूतन परंपराधर्मी आलोचनार कथा कहिले आमे प्रथमे स्मरण करिथाउ प्रोफेसर शतपथी को। केवल ओडिया कवितार समालोचना नुहे, ओडिया गल्प, ओडिया उपन्यास एवं ओडिया प्राय प्रत्येक धारा समालोचना क्षेत्र थिला तांकर स्वातंत्र्य। सेही सस्ता सेही समालोचना दिग्गज दिगबारिणी प्रोफेसर शतपथी आज न रहिबा ओडिया समालोचना साहित्य क्षेत्र रे एक अपूरणीय क्षति। सबुजरु सांप्रतिक सरलारु संप्रति सतुरीरु सहस्राब्दी भली दिग्गज दिगबारिणी सदृश समीक्षा ये जाति पाई तांकर एक एक अमूल्य निधि सदृश। ता सहित गल्प गाल्पिक ओडिया मेगा उपन्यास भली समालोचना ओडिया समालोचना धारा रे एक एक नूतन संत। सेही स्रष्टा सेही भाव्य पुरुष सेही द्रष्टा सेही समालोचक आम पाखरे न रहिबा सते कि ओडिया साहित्य पाई एक अलिभा दाग हो रहिजिब। ओडिया साहित्यर हे साथी, ओडिया साहित्यर हे साथी हे सारथी आज आउ नहांती। सेही हे साथी हे सारथी प्रति मोर दुई पदक कथा तांक प्रति मोर अश्रूल श्रद्धांजलि। हे स्रष्टा हे समालोचक हे साहित्यिक आज मोर अंतररु आभुम प्रणाम। हे स्रष्टा आभुम प्रणाम। नमस्कार, मुँ तेजस्वी सामल। आज ओडिया साहित्य जगत प्रति एक दारुण दुखद खबर। ओडिया समालोचना साहित्यर महान स्रष्टा और बहुमुखी बरेण्य विशिष्ट साहित्यिक नित्यानंद शतपथी आउ ए दुनिया रे नहांती। से आउ फेरी आसबेनि। आकाशर बानप्रस्थ शज्या सारी परमार्थी हो से साजि जाइछन्ति परम उपवनी। ओडिया साहित्य जगतर ए महान स्रष्टांकर अकाल वियोगरे ओडिया साहित्य जगत प्रति एक अपूरणीय क्षति होइछि। सबुजरु सांप्रतिक पर्यंत से थिले परिव्याप्त। ओडिया समालोचना साहित्यर गोटिए जुगर आज अवसान होइछि। ओडिया साहित्य जगत आज श्रीहीन पालटि जाइछि। चिरकाल पई से आज आखि मुदि देइछन्ति। नित्यानंद शतपथी जने उच्चकोटीर साहित्यिक थिले ताहा नुहे, से थिले जने प्रवीण शिक्षाविद ओ प्राज्ञ पत्रिकार संपादक। मध्य वियोगे ओडिया साहित्य आज एक अविस्मरणीय क्षति पहुँचाई। हे अमर आत्मा, आपण जोठी था भलि था बरण्य स्रष्टा अमर आत्मार तृप्ति पाई मु अश्रूल श्रद्धांजलि ज्ञापन करुच्छी। एकदशी लेखिथिले हे साथी हे सारथी पंडित गोपबंधुंकर जीवनी कुने, किंतु एबे से ही पालटी गले साथी से ही पालटी गले सारथी। ओडिशार समस्त शिक्षाविद मानंकर से थिले साथी। ओडिशार समस्त छात्र छात्री एवं गवेषक मानंकर से सारथी। तेणु हे साथी हे सारथी, तुमको भक्तिपूत श्रद्धांजलि जनाऊ प्रजन्म परिवार। तुम जोठी थाओ जेमिति थाओ भलरे थाओ, भगवान तुमको भलरे रखिथांतु।